मैग्नेटक्स DS टैबलेट। ये टैबलेट गले में खराश हो, खांसी हो या बलगम आ रहा हो या बार बार दस्त का उठ रहा हो, उसमें बहुत अच्छा काम करती है। चूसने के लिए होती है। एक गोली दिन में 3 बार चूसनी है, बिल्कुल खांसी सही हो जाएगी आपकी। मैनकाइंड फार्मा की है, बहुत अच्छी टैबलेट है, बहुत ही अच्छा गुण है इसका खांसी के लिए। ना कोई टैबलेट खाने की ज़रूरत ना कुछ, बस इसे मुंह में डाल लो, चूसो और थोड़ी देर में खांसी आपकी सही हो जाएगी। बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। मैनकाइंड वालों की है, मैग्नेटस DX के नाम से। एक बार यूज करके ज़रूर देखना।